52, the chapter is subject predicate. You have to do the exercise number 1 and 3 for final exam. Okay? Exercise number 1 and 3 for final exam. For term 2. Okay? Okay. And I again repeat that oral exam mein grammar chapter aayega 11 number, finite and non-finite. Aur text mein se aayega text mein se top seater will end and who will be in form. Yeah, unit number 10. Okay, chalo. Ab dekho, chapter number 10, 11 ke baad direct chapter number 13 hai, wo hamara ho gaya hai. 13 के बाद है चैप्टर नंबर 21 रिफ्लेक्सिंग नाउंस 85 पेज नंबर 85 प्रोनाउंस आपको आते हैं प्रोनाउंस डायरेक्ट आपको फिल करने हैं चलो एक्सरसाइज नंबर 1 देखो सी मेड सी के साथ क्या यूज होगा प्रोनाउन हरसेल्फ लिखो आंसर Herself. Ma'am, page number? Page number 86, exercise number 1, pronouns hai, reflexing pronoun. So, exercise number 1 mein, sentence number 2 mein, C ke baad aayega. C made himself. Sorry, C made herself comfortable. Jaydev, likh diya herself? Ho gaya herself? Okay. Yes. Aapko kya karna hai? Jo exercise ho jaye na, uska photo निकाल के ग्रुप में सेंड करना है ओके जयदेव एक्सरसाइज लिख के उसका फोटो ग्रुप में सेंड कर देना ओके चलो ओके मैम एक्सरसाइज नंबर 3 द चिल्ड्रन अरेंज चिल्ड्रन दीस आर द प्लूरल नाउन फॉर्म प्लूरल है ना प्लूरल है चिल्ड्रन इट इज प्लूरल फॉर्म तो चिल्ड्रन के लिए क्या रिफ्लेक्सिंग प्रोनाउन आएगा बोलो जयदेव themselves sikhwade Fourth one, we gave. We ke saath replacing pronoun which one is used? We, he, himself, she, herself, it, itself, they, themselves. Now we is there. So which reflecting pronoun is used with we? Bolo ji. Us. Ourselves. अब देखो क्या लिखा है डू दे लॉक तो दे है प्रोनाउन क्या है दे तो दे के साथ रिफ्लेक्सिंग प्रोनाउन विच विल इज यूज्ड themselves का भी प्लूरल करना है जहां पे एफ होगा तो एफ का प्लूरल क्या हो जाएगा वी और लगेगा ईएस दिस इज द रूल ऑफ टू मेक प्लूरल है ना सिंगुलर में से प्लूरल बनाना है तो एफ को प्लेस करते हैं वी से और ईएस लगाते हैं तो हो जाएगा themselves नेक्स्ट एक्सरसाइज नंबर 2 देखो ही चूज ही के साथ क्या यूज होगा जल्दी बोलो हेली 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 को तो सुना ही नहीं देता है क्लास में चलो जयदेव बोलो ही के साथ क्या यूज होगा हिमसेल्फ वेरी गुड थर्ड वन वी मस्ट क्लीन द कार
यू मस्ट क्लीन द कार, यू के साथ क्या यूज होगा? योरसेल्फ। योरसेल्फ, वेरी गुड। फोर्थ वन, दे के साथ themselves, themselves, very good. Fifth one, I, Heli, unmute your speaker. Myself. Myself. Okay, so it is done. Now you have to do only exercise number 1 and 2 for term 2. Tick mark kar do exercise number 1 and 2 for term 2 exam. Harry, tick kar do, Vansi ko de dena. Tick karke. Okay, you have to share these exercises with your friends which are in our school and which are in your class, in fifth class. Okay? Chalo. उसके बाद कौन सा चैप्टर था? एक चैप्टर नंबर 23, एक्टिव एंड पैसिव। एक्टिव पैसिव, एंड चलो एक्टिव बेसिस समझने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल you have the knowledge of tenses. Tenses ka knowledge hona zaruri hai, because you have to find out the verb, the given tense in the sentence. Sentence mein kaun sa tense diya hai wo aapko pehle to pehchanna hai. Okay, active passive mein hota kya hai wo hum format wise dekhte hai. Pehle to active sentence dekhenge, uska format likhenge aur passive ka. So you also write with me, mere sath aapko bhi likhna hai. Likho, chalo. In the fifth class, बराबर से सुनना, हेली एंड जे, ओके? In the fourth class, for this topic, active and passive, only two tenses is given, present tense and past tense, okay? Only two tenses you have to learn in this class. In class six, you are going to learn perfect tense, future tense, continuous tense. These all tense you are going to learn in sixth class. But in class 5, we are going to learn only two tenses, simple present and simple past, है ना? Future tense भी इसमें है, तो future tense भी हम देखेंगे, उसके पहले हम देखते हैं simple जो present होता है, simple past होता है, उसके sentences, okay?
देखो एक्टिव सेंटेंस कैसे बनता है, सबसे पहले होता है सब्जेक्ट, मतलब आई यू वी यू दे, हैरी, जयदेव, यू आर द सब्जेक्ट, ओके। आपके बाद होता है कोई भी वर्ब फॉर्म, जैसे कि वर्ब वन दिया है, जैसे कि गो, हैरी के साथ गो नहीं यूज होता है, तो हैरी के साथ दिया है गोज, हैरी गोज टू बाजार, है ना। उसके बाद कहाँ पे जा रही है, बाजार जा रही है, तो दिस इज द ऑब्जेक्ट। नाउ वी हैव टू चेंज एक्टिव इनटू पैसिव, दैट टाइम वी हैव टू पुट द ऑब्जेक्ट फर्स्ट, हमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद देखना है कि सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट में है या सिंपल पास्ट में, वी वन मतलब सिंपल प्रेजेंट और वी टू मतलब सिंपल पास्ट, सो वी हैव टू यूज दिस रिलेटेड टू बी फॉर्म। अगर प्रेजेंट टेंस होगा तो हम कौन से टू बी फॉर्म यूज करेंगे, एम, इज एंड आर। अगर जो सेंटेंस आपको दिया है वो सिंपल पास्ट का होगा तो सिंपल पास्ट के टू बी फॉर्म क्या है जयदेव, बताओ। सिंपल पास्ट टू बी फॉर्म, टू बी फॉर्म हैरी सिंपल पास्ट के टू बी फॉर्म क्या है, जैसे कि प्रेजेंट में मैंने बोला ना एम इज आर, द सेम वे वी आर द वर्ब, वर्ब प्लस, हाँ परफेक्ट से बोलो, वाज एंड वर, है ना, दीज आर द टू बी फॉर्म। समझ बाकी से बना तो कुछ बोलेंगे, हाँ मैं तो एक मैसेज कर दो कि आज ही ऑन क्लास में थी सेकंड मशीन ना, सर ने कुछ कोई तो कि मैडम ले लेंगे शाम से इनको, समझ गए। ओके चलो तो एक सेंटेंस लिखते हैं सिंपल प्रेजेंट का, यहाँ पे दिया है देखो एक्सरसाइज नंबर वन में, एक्सरसाइज नंबर वन में इसके ऊपर डिपेंड एक एक्सरसाइज है जो दिया है, सीरज मेड अ लार्ज कलरफुल काइट्स, ओके। सो दिस इज एक्टिव, एक्टिव क्यों है क्योंकि सबसे पहले क्या दिया है सब्जेक्ट जयदेव, इट इज एक्टिव सेंटेंस बिकॉज़ द सब्जेक्ट इज गिवन फर्स्ट। यहां पे देखो सब्जेक्ट पहले दिया है, हैली, ना समझ में आए तो यू कैन आस्क, पूछ सकते हो। सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट क्या दिया है मेड, मेड इज कौन सा फॉर्म है, वी वन है या वी टू, ये सेंटेंस जो है वो सिंपल पास्ट में या सिंपल प्रेजेंट में, बताओ। हेली आप है ना स्पीकर अनम्यूट कर दो और आंसर देते रहो, अनम्यूट करके रखो स्पीकर को, हेली अनम्यूट द स्पीकर, हाँ चलो बताओ ये मेड, मेड लिखा है वो सिंपल वी वन मतलब सिंपल प्रेजेंट है या वी टू मतलब सिंपल पास्ट है, हेली फटाफट बताओ। जयदेव सिंपल पास्ट टेंस, वेरी गुड, मेक इज सिंपल प्रेजेंट और मेड इज सिंपल पास्ट, ओके। चलो अब इसे हम बनाते हैं पैसिव, बराबर से देखना पैसिव कैसे बनता है, आपको एग्जाम में करना है ये एक्सरसाइज। सीरज इज अ सब्जेक्ट, मेड इज वी टू मतलब सिंपल पास्ट, और a color, a large colorful kite is a, or is an object. चलो passive बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो object को आगे लेंगे, तो which one is object, the a colorful kite, तो उसे हम आगे ले लेते हैं, a colorful kite, अब जयदेव बताओ आपने बोला कि ये सिंपल पास्ट है तो यहाँ पे कौन से टू बी के फॉर्म आएगी काइट्स के साथ, अ कलरफुल काइट्स, हमने ऑब्जेक्ट को लिख दिया, नाउ वी हैव टू राइट द टू बी फॉर्म, तो व्हिच टू बी फॉर्म गोज हियर विद काइट्स, अनम्यूट करो स्पीकर, अनम्यूट अनम्यूट,
हाँ बताओ। वॉज काइट्स है ना, काइट्स प्लूरल है। वेयर हाँ, अ कलरफुल काइट्स वर। अब क्या लिखना है, टू बी के फॉर्म के बाद यहाँ से देख के लिखो, बी थ्री मतलब मेड का, बी टू है उसे बी थ्री करना है, तो क्या हो जाएगा, मेड मेड एंड मेड, मेड का मेड ही रहता है, उसका थर्ड फॉर्म नहीं होता है। वर मेड बाय, जैसे आपका टू बी फॉर्म थर्ड फॉर्म हो जाए इसके बाद आपको क्या लगाना है, बाय, और जिसने जो सब्जेक्ट है उसे आपको पीछे लिखना है, सीधे गो लेफ्ट लास्ट। ओके तो ये से हो गया आपका पास्ट टेंस, अरे सॉरी पैसिव वॉइस। अ कलरफुल काइट्स वर मेड बाय सूरज। ओके लिख दो एक्सरसाइज में। हो गया, हैली समझ में आया सेंटेंस? यस। क्या किया हमने, थैंक यू, बताओ पैसिव बनाने के लिए क्या करना है, जो सब्जेक्ट आगे है उसे काम में लेके जाना है बाई लगा के पीछे, और जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे दिया हुआ, ऑब्जेक्ट कैसे फाइंड करते हैं, व्हाट या व्हाट क्वेश्चन पूछो या हु पूछ लो, हां उसे आगे लेना है, जो टेंस दिया है उसका टू बी फॉर्म लग के लिया, अगर पास्ट दिया है तो वाज वर यूज करो, प्रेजेंट दिया है तो इज के या आर यूज करो। ओके चलो हो गया ना ये, चलो सेकंड देखते हैं, सेकंड टाइम क्या है, माई मदर टूक मी टू द प्लेनेटेरियम, नाउ हैली विल गिव आंसर, हैली आंसर याद करके रखो, आपको आंसर देना है। चलो बताओ हेली, व्हाट चेंजेस कैन बी डन टू मेक पैसिव, क्या आगे लेना है क्या पीछे लेना है, कौन सा टेंस है, बताओ। टू द पेरिटेरियम। एक मिनट एक मिनट, ऑब्जेक्ट नहीं ढूंढना आता है ना, ऑब्जेक्ट कैसे ढूंढते बताओ, वर्ब फॉर्म होगा ना, जो वर्ब फॉर्म, वर्ब को बोलते क्रिया पद है ना, वर्ब फॉर्म जहां पे भी होगा ना उसके बाद में तुरंत ही क्या होगा, ऑब्जेक्ट। ओके वर्ब फॉर्म के बाद क्या होगा, ऑब्जेक्ट। वर्ब फॉर्म्स क्या क्या होते हैं, ईट रन ड्रिंक सीट लिसन, ये सारे वर्ब फॉर्म है, तो ये सेंटेंस में वर्ब फॉर्म कहाँ है, उसके बाद तुरंत ही ऑब्जेक्ट है, आपको ऑब्जेक्ट ढूंढना नहीं आता है तो ऑब्जेक्ट ढूंढने की ठीक है कि वर्ब फॉर्म के बाद तुरंत ही ऑब्जेक्ट होगा। सो वेयर इज द वर्ब फॉर्म हेली इन दिस सेंटेंस, माय मदर टू मी टू द प्लेनेटेरियम, इसमें वर्ब कहां पे दिया है, हेली अनम्यूट करो स्पीकर, बार बार म्यूट मत करो, अनम्यूट करके ही रखो, म्यूट हो गया फिर से, अनम्यूट करो स्पीकर हेली, हाँ बताओ वर्ब कहाँ पे है सेंटेंस में, टूक, वेरी गुड, टूक इज अ वर्ब फॉर्म, बट इट इज बी वन और बी टू, कौन सा वर्ब फॉर्म है, प्रेजेंट है या पास्ट, टूक वो प्रेजेंट फॉर्म है या पास्ट फॉर्म है, फटाफट बताओ, नहीं पता है तो बोलो नो मैम आई डोंट नो, हेली पास्ट है, वेरी गुड, बी टू है। चलो अब आपको क्या मिल गया, वर्ब मिल गया, तो वर्ब के बाद जो होगा वो क्या होगा आपका, ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, मी, तो उसे काम पे लेके आना पड़ेगा आगे,
या ही। प्रोनाउंस विल चेंज, प्रोनाउन को आपको चेंज करके रखना है, जब ऑब्जेक्ट में प्रोनाउन हो तो आपको प्रोनाउन चेंज करना है। ओके, तो मीगा हो जाएगा आई। चलो अब क्या लिखो बताओ, कौन सा टेंस है ये? देखो यहाँ पे लिखा है ऑब्जेक्ट लिख दो, तो ऑब्जेक्ट के बाद क्या लिखना है? टू बी फॉर्म। तो आई के साथ कौन सा टू बी फॉर्म आएगा? आपने मुझे बताया कि ये पास्ट टेंस है ना, तो पास्ट टेंस में आई के साथ क्या यूज होगा बताओ? आई वाज। वेरी गुड, आई वाज। अब क्या लिखना है? देखो टू बी फॉर्म के बाद क्या करना है? बी थ्री। तो टू का बी थ्री क्या हो जाएगा? टेक, टूक और थर्ड फॉर्म ऑफ दी वर्ब टेक, टेक टूक। थर्ड फॉर्म क्या होगा बताओ जय? जय बताओ टूक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा? टेकन। वेरी गुड, टेकन। Taken के बाद क्या लिखना है? देखो यहाँ पे वी थ्री हो जाए तो उसके बाद क्या लिखना है? बाय। तो मैं भी यहाँ पे लिख देती हूँ बाय। अब क्या लिखना है? सब्जेक्ट। तो बताओ पहले सब्जेक्ट कहाँ पे सेंटेंस में? माय मदर। वेरी गुड, माय मदर इज द सब्जेक्ट, बाय माय मदर। अब टू द प्लेनेटेरियम क्या है? टू द प्लेनेटेरियम क्या है? वो अदर वर्ड्स है, एक्स्ट्रा वर्ड्स है सेंटेंस के। ये सारा क्या है? एक्स्ट्रा है। तो ये एक्स्ट्रा पार्ट आपको पीछे ही लिखना है। लिख दो टू द प्लेनेटेरियम, देख के लिख दो आंसर। Yes. Heli? Yes. हो गया। चलो थर्ड वन में ढूंढ के रखो कौन सा टेंस है, आपको मुझे बोलना है। हाँ मैं लिखूँ तब तक आप ढूंढो कौन सा टेंस है। सेंटेंस नंबर थ्री। चलो who will tell first which tense is given in the sentence? कौन सा टेंस है सेंटेंस में, कौन पहले बताएगा? हैली और जयदेव? इन दिस सेंटेंस which tense is given? सिंपल प्रेजेंट टेंस। वेरी गुड, कैसे पता चला सिंपल प्रेजेंट है? हैली सुनो, सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या है जय, कैसे पता चला बताओ? सिंपल प्रेजेंट है, आपको पता कैसे चला कि सिंपल प्रेजेंट टेंस है? यहाँ क्योंकि पीछे स्टिचेस और क्लोथेस में पीछे यस लिखा है। यस वेरी गुड, स्टीचेस में ईएस लगा है और एस और ईएस दोनों, एस और ईएस इसमें लगते हैं ओनली सिंपल प्रेजेंट है ना। और वर्ब आपको टेंस पहचानना है, टीचर आपको बोले या फिर एग्जाम है तो आपको पहले तो वर्ब आपको तो पहले टेंस निकालना पड़ेगा कि टेंस कौन सा है। तो आप कैसे टेंस को ढूंढोगे कि टेंस कौन सा दिया है, वो कैसे बताओगे कि कौन सा टेंस है, कैसे खत पता चलता है? वर्ब फॉर्म से। हैली कैसे पता चलता है? सब्जेक्ट से नहीं पता चलता है कि कौन सा टेंस है। टेलर को तो वर्तमान में भी टेलर कहते हैं और पास्ट टेंस में भी टेलर को टेलर ही कहते हैं और भविष्य में मतलब फ्यूचर में भी टेलर तो टेलर ही रहता है, वो कारपेंटर नहीं बन जाता है ना। टेलर तो हर एक टेंस में टेलर ही रहता है,
बट आपको जो वर्ब फॉर्म दिया है ना, वर्ब फॉर्म उससे पता चल जाएगा कि कौन सा टेंस है। जैसे कि यहाँ पे है स्टीच, स्टीच की जगह पे होगा होता स्टीच्ड, है नहीं? अगर स्टीच्ड होता तो आपको पता चल जाता ना कि ये पास्ट टेंस है ना। स्टीच्ड होता तो आप बोलते पास्ट टेंस, यहाँ पे एस ये सारे तो प्रेजेंट टेंस। चलो अब मैंने आपको बोला पहले कि वर्ब फॉर्म जो है उसके बाद जो होगा वो क्या होगा, हमारा ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, ऑल आर, है ना, ऑल आर क्लोथिस, हमारे सारे कपड़े, ये क्या है ऑब्जेक्ट, तो उसको ले लो आगे। चलो हैली अब आप बताओ, ऑल आर क्लोथिस यस, ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब आपने मुझे बताया जयदेव ने कि ये सिंपल प्रेजेंट है, तो क्लोथिस के साथ सिंपल प्रेजेंट का कौन सा टू बी फॉर्म यूज होगा? बोलो बताओ, सिंपल प्रेजेंट में कौन सा टू बी फॉर्म आएगा यहाँ पे क्लोथिस के साथ? हेली मैम, हाँ क्लोथिस के साथ आप क्या टू बी फॉर्म कौन सा रखोगे? आपने बताया प्रेजेंट है, प्रेजेंट के टू बी फॉर्म क्या है, एम इज आर, तो क्लोथिस में कौन सा टू बी फॉर्म यूज होगा? आर। वेरी गुड, क्लोथिस आर। अब क्या करना है बताओ, आर के बाद क्या लिखूं मैं? वर्ब, वर्ब फॉर्म, वर्ब का कौन सा फॉर्म, थर्ड फॉर्म, तो स्टीच का क्या हो जाएगा, स्टीच। अब स्टीच लिख दिया, उसके बाद बाय टेलर। वेरी गुड, बाय दिस टेलर, दिस दिस लगाना है, हाँ दिस टेलर। चलो ये हो गया है ना। चलो अब करते हैं कौन सा वाला सेंटेंस, पता है फिफ्थ वाला, फोर्थ वन बाकी रखते हैं, वो लास्ट में करेंगे। फिफ्थ वन देखो, द कॉर्पोरेशन कट डाउन मैनी ट्रीज टू विडन द widen the roads, roads को wide करने के लिए corporation ने बहुत सारे trees को काटा है, तो ये कौन सा tense है? The corporation cut down many trees to widen the roads. Sentence number 5. कौन सा tense यहाँ पे है sentence 5 में? Simple present. नहीं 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 नहीं। सिंपल प्रेजेंट नहीं है, सिंपल पास्ट है। देखो कट का पास्ट कट ही होता है, और कट का भी पास्ट क्या होता है, कट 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 कट, देयर इज नो चेंजेस इन कट वर्ब फॉर्म। पुट पुट पुट, देयर इज नो चेंजेस इन वर्ब फॉर्म पुट, है ना। कट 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 होता है, पुट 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 होता है, तो हमें सेंटेंस का सेंस कट से पता चलता नहीं। बट लास्ट में लिखा है देखो, टू वाइडन द रोड्स, मतलब रोड को वाइडन करने के लिए, मतलब रोड जो है वो वाइडन हो गया, वाइडन लिखा है, वाइड नहीं लिखा है, वाइडन लिखा है, दैट मींस इट इज पास्ट टेंस। तो चलो अब बनाओ कैसे बनेगा पैसिव, मैनी ट्रीज जो है वो है आपका ऑब्जेक्ट, तो आपने आगे ले लिया मैनी ट्रीज, वो तो लिखा ही है ऑलरेडी टेक्स्ट बुक में दिया है, मैनी ट्रीज इज ऑब्जेक्ट। मैनी ट्रीज के साथ आप पास्ट में कौन सा टू बी फॉर्म यूज करो? बोलो पास्ट टेंस है, मैनी ट्रीज आपका ऑब्जेक्ट है, तो आप टू बी का फॉर्म क्या रखोगे यहाँ पे? पास्ट टेंस, पास्ट टेंस। Where? Yes, very good. Many trees were cut, the past cut
ही होता है और डाउन का भी डाउन ही होता है, कट डाउन है ना। मैंने ट्रीज कट डाउन बाय किसके द्वारा कट किए गए, द कॉर्पोरेशन। देखो टू वाइट एंड द क्लोज। अब देख लेते हैं सेंटेंस नंबर फोर है ना, बिकॉज इट इज इन फ्यूचर टेंस। देखो विल दिया है, विल विल है ना। नहीं दिखा, अच्छे से बताओ हेली, नहीं लिखा है, कहाँ लिखा है? मैंने चेंज किया है, देखो मैंने बिल लिखा है, आपने तो बिल वाला लिखा ही नहीं। जयदेव मैम कैमरा टर्न नहीं हो, बंद करना नहीं आता है। हाँ तो कुछ नहीं, जो फ्रंट है ना मोबाइल को उल्टा करके दिखाओ, आपके सामने फेस है उसे बुक के सामने करो। क्या है ये, तो टेक्स्ट बुक है, नोटबुक में लिखना है। हाँ तो कहाँ पे लिखोगे? लिखो फटाफट, चलो देखो सेंटेंस क्या है। राजेश विल फिनिश ऑन द प्रोजेक्ट इन 2 डेज। चलो तो इसमें देखो विल लिखा है, तो आपको कुछ करना नहीं है, खाली क्या करना है, राजेश ने काम खत्म करेगा, क्या खत्म करेगा, वर्क। तो फिनिश के बाद लिखा है वर्क है ना, तो आपको उसको आगे लेके आना है, द वर्क ऑन द प्रोजेक्ट विल बी, खाली क्या ऐड करना है, विल के साथ बी। लिखो आंसर, will be, इसके बाद क्या आ गया, finished, will be के साथ आपको थर्ड फॉर्म यूज करना है, finish का हो जाएगा finish और by Rajesh। लिख दिया? Yes।
तो देखो जयदेव, इस चैप्टर में से आपको ओनली एक्सरसाइज वन ही करनी है ना, फॉर कम टू एग्जाम।